तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, अगर आप लोग भी फेसबुक चलाते हो और आप लोग फेसबुक पर किसी की स्टोरी देखते हो तो स्टोरी पर वो आपका म्यूजिक यानी कि साउंड नहीं आ रहा है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। ठीक है, यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख पा रहे हो, यहाँ पे कोई भी स्टोरी में चला रहा हूँ, यहाँ पे कोई साउंड नहीं आ रहा है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। अगर आपको यही प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो आप लोग किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हो, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको मैंने फॉर एग्जांपल दिखा दिया। अब आपको क्या करना, सबसे पहले पहला स्टेप है आपको सबसे पहले आप लोग मिनिमाइज करना है। इसको मिनिमाइज करने के बाद अब आपको गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। ठीक है, गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बारे में आपको टाइप करना है, यहाँ पे सर्च करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है फेसबुक। ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको फेसबुक टाइप करना है, जैसा कि आपको यहाँ पे देख रहे हो। ठीक, यहाँ पे मैंने फेसबुक टाइप कर दिया। इसके बाद यहाँ पे फेसबुक आपको बीटा वर्जन में होगा, आपको उसको अपडेट कर लेना है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। मैं फेसबुक को अपडेट कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैं इसको फेसबुक को अपडेट कर लिया। अपडेट करने के बाद फ्रेंड थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको कहीं भी अगर लीव दिख रहा है तो अच्छी बात है, अगर यहाँ पे ज्वाइन दिख रहा है तो आपको ज्वाइन कर लेना है। ठीक, ज्वाइन करने के बाद फ्रेंड्स आपकी जो प्रॉब्लम होगी 100% बता रहा हूँ सॉर्ट आउट हो जाएगी। ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, इंस्टाग्राम मैंने यहाँ पे बीटा वर्जन में यहाँ पे अपडेट कर लिया है। इसके बाद क्या करना है, अब आपको ध्यान से इस वीडियो को वॉच करना है। ठीक है, अब मैंने यहाँ पे पहली सेटिंग बता दी, अब आपको दूसरी सेटिंग क्या है, इसको ध्यान मिनिमाइज करना है। ठीक है, मिनिमाइज करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको इंस्टाग्राम देख लेना है कहाँ है। ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रही है इंस्टाग्राम, इसको लॉन्ग प्रेस करना है। इसके बाद ऐप इन्फो पे आना है इस तरीके से। ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। ठीक, ऐप इन्फो पे आने के बाद फ्रेंड्स अब आपके सामने कई सारे इंटरफेस नजर आ जाते हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। ठीक है, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है क्लियर डाटा, इस पर क्लिक करके क्लियर कैच करना है, क्लियर डाटा नहीं करना है। ठीक है, इसके बाद आपको बैक आना है। इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, ऐप परमिशन, इस पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद हर एक परमिशन आपको अलाउ करना है, जैसे कि फोटोस एंड वीडियो है, इसको भी अलाउ कर लेना है, जैसे कि ऑलरेडी मैंने अलाउ कर रखा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है माइक्रोफोन है, इसको भी अलाउ कर देता हूँ। ठीक है, माइक्रोफोन ऑलरेडी मैंने इसको भी अलाउ कर दिया। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कैमरा, इसको भी आपको अलाउ कर देना है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो ऑलरेडी अलाउ है। तो हर एक सेटिंग क्या करना है, आप लोगों को अलाउ कर देना है। ठीक है, इसके बाद अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे क्या लिखा है क्लियर डिफॉल्ट, इस पे आप लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लियर डिफॉल्ट कर देंगे। इसके बाद देन इसको मिनिमाइज करेंगे। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, अब आपको अपनी फ़ोन की जो ऊपर वाले स्लैश हैं इस तरीके से स्लैश करना है, दबाना है और यहाँ पे आपको देख लेना कि आपका जो DND चालू तो नहीं है। ठीक है, अगर आपको DND चालू होता है तो आपको यहाँ पे देख लेना है। ठीक है, फिलहाल मेरा यहाँ पे DND चालू नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे एक सेटिंग और देख लेना है कि आपकी जो एक्टिविटी होती है, जो आप लोग नोट डिस्टर्ब होते हो, वो आपका चालू तो नहीं है। ठीक है, तो आपको उसको बंद करना है और यहाँ पे DND भी बंद कर देना है। ठीक, इसके बाद यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे वॉल्यूम वाला बटन है, इसको अप डाउन करेंगे और यहाँ पे आप लोग जो वॉल्यूम वाला बटन है इसको पूरा फुल कर देंगे अगर आपकी बंद होती है तो। ठीक, इस तरीके से अब आपको स्टोरी चला के देख लेना, कोई भी स्टोरी है आपको वो चला के देख सकते हो। ठीक है, इससे क्या होता है, इससे आप लोगों को स्टोरी चलाने के बाद आपके देखने मिलता है। ठीक, देख सकते हो। ठीक, देख सकते हो। ठीक है, देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक, तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हो। अब इससे क्या होता है, अब यहाँ से आपकी स्टोरी तो चल रही है। ठीक है, लेकिन अब किसी की तो नहीं चलती है, तो फ्रेंड्स उनको थोड़ा वेट करना है। तो बस यही थी आज की वीडियो। आशा करता हूँ जो जानकारी आप लोग जानना चाह रहे थे आपको मिल चुकी होगी। कोई भी दिक्कत, कोई भी तकलीफ हो तो मुझे कमेंट करेंगे, मैं कमेंट का बहुत जल्द से रिप्लाई देता हूँ। बस यही थी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।